ही जन्म में दे दी तो खुशी। यहाँ पर बारिश हो रही है सामने से, तो थोड़ा थोड़ा बारिश हो रही है, देख लो आप लोग ने। खा के मर जावा। हम लोग यहाँ पर बाहर से उतर कर इधर आ गए, तो हम आलोक भैया की दुकान में कुछ समोसा और कुछ चिप्स खाएंगे। तो चलो खाते हैं और यहाँ से निकलते हैं। हम लोग बस में उतर गए, होटल के छोड़कर इधर आ गए, लेकिन हमारा साइकिल के चेन निकल गया इधर से भैया का। तो आप लोग देख सकते हैं कि क्या कर रहे हैं। तो साइकिल का चेन बन गया, तो हम आगे चलते हैं। तो हम लोग अभी गांव में जाएंगे, गांव के पास ही आ गए। तो बस में जो वीडियो बना रहा था ना, लड़की लग कर मुस्कुरा रहा था, मेरे अंदर शर्मा आ गया। तो क्या करेंगे यार। ऐसे एक बात भूल गया कि मेरा नेट पैक खत्म हो गया। तो किसने रिचार्ज करोगे तो बोल देना कमेंट में, मैं जरूर उसको कांटेक्ट करूंगा और मुझे रिचार्ज कर देना। प्लीज ब्रो, प्लीज सिस्टर ब्रदर, लव यू ऑल। अरे देखो यार, यहाँ पर एक्सीडेंट हो गया। तो हमारा 2 बच्चे इधर से गिर गए, ये बच्चा था और पीछे से बच्चा गिर गए। हम रास्ते में आ रहे, तो क्या करेंगे। तो उठा कर चलेंगे इन लोगों को, और खुद नहीं उठ गए।